मेडिसिन। तो ये सबसे पहले हम इनको देंगे ब्रोंकोलेट्स, ठीक है। ब्रोंकोलेट के लिए हम चम्मच में यूज़ करते हैं, चम्मच के लिए फिर ये फीडर है, दोनों के निपल्स इसके अंदर हम डालेंगे, ठीक है। तो ये तो एक मिनट पकड़ना है यार, हेलो, ठीक है। तो ये आपने ये फीडर पकड़ें, एक मिनट, ये ब्रोंकोलेट ये दोनों को देना, ठीक है ना। तो ये है मतलब कि हमने डाला थोड़ा सा, ये चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, खांसी के लिए बहुत ज़बरदस्त सिरप डॉक्टर साहब ने हमें बताया। और खुदा करे ये तंदुरुस्त सेहतयाब हो जाए, जो भी हो जाए, खुदा इनकी ज़िंदगी के अंदर मौजा करे भाई, खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं, ठीक है। और ये है अभी स्टीव की बारी आ गई है, तो अभी हम स्टीव को देंगे मेडिसिन। जी ये शरबत इतना ही हमने स्टीव के लिए बना लिया। ये स्टीव के, ये लो स्टीव, वाह थैंक गॉड, ये तो हो गया सिरप ब्रोंकोलेट। ये थे सुबह दोपहर शाम के, ठीक है। इसको भाई भूलना नहीं आप लोगों ने भी, मैंने भी नहीं, ठीक है। तो जब दोपहर को मेडिसिन दी जाएगी हम आपके साथ ज़रूर दोपहर में भी आएंगे। तो ये भी सुबह दोपहर शाम का ही है, ठीक है। जी पता नहीं बीच में गई थी, तो अभी हम इसको देंगे ये।